हेलो मिस्टर चांदनी जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर चांदनी जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं आपको तहे दिल से याद कर रहा हूँ। आप एक बार किंतु टाइम निकाल कर फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर चांदनी जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।